मैं गाड़ी में इंजन की मिस फायरिंग को किस तरह से जज कर सकता हूं। इंजन की मिस फायरिंग के लिए आपको जो OBD2 स्कैनर है, जो कंप्यूटर है गाड़ी का, सबसे पहले इसको गाड़ी के साथ अटैच करना है। इसके बाद गाड़ी की जो चेक लाइट है आप इसको चेक करें। स्पार्क प्लग जो हैं इनको भी चेक करवाएं। इग्निशन का जो सिस्टम है गाड़ी का, इसको भी चेक करवाएं। फ्यूल का जो सिस्टम है इसको भी चेक करना पड़ेगा। इसके अलावा गाड़ी का जो कंप्रेशन टेस्ट है ये भी आपको करवाना पड़ेगा। इंजन के जो सेंसर्स हैं इनको भी चेक करें। इसके अलावा जो O2 है, ऑक्सीजन सेंसर, इसको भी चेक करें। नॉर्मली जो गाड़ी की मिस फायर होती है ये स्कैनर के अंदर नहीं आती। उसका मसला ये होता है कि जो प्लग्स होते हैं या कॉइल्स होती हैं ये शॉर्ट हो जाती हैं और इसका डायरेक्टली वहाँ पे पता नहीं चलता। लेकिन टेस्टर के साथ रेजिस्टेंस के थ्रू या इसको बॉडी के साथ अर्थ करके इसको चेक किया जा सकता है कि ये कहीं पे शॉर्ट तो नहीं हो गई। अगर इस तरह का कोई मसला है तो गाड़ी का इंजन होता है ये मिसफायर करता है और गाड़ी का जो पेट्रोल है वो ज़्यादा खाती है गाड़ी कई दफ़ा। इससे फ्यूल कंजप्शन जो है वो बढ़ जाती है।